So this is a front view of a male reproductive system, and that is a side view of a male reproductive system. Both are drawn in NCRT, और कोई भी पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने दोनों ही draw किए हैं, और इसके different parts, जैसे testis से related तो already I have told you, बताई ही हुए हैं, और जैसा कि हम जानते हैं कि male reproductive system is a system of ductule system, कि पूरा का पूरा system किसका ducts का बना हुआ है, इसलिए इसको हम बोल देते हैं accessory ductule system is there. तो जैसे कि हमें मालूम है testis में भी what was present, seminiferous tubules were present, और seminiferous tubules की जो tubules बना join करती हैं, तो उन्होंने क्या बनाया tubuli recti, and tubuli recti ने मिलकर क्या बनाया recti testis, और recti testis ने मिलकर क्या बनाया ciliated vasa afferentia. और ये सब तो मैं आपको पहले बता ही चुकी हूँ, already I have drawn the diagram और all these things they are shown to you. ये सब आपको दिखाई जा चुकी हैं, और these vasa afferentia, these are ciliated tubular structures, ciliated होते हैं, और इनका number कितना है 15 to 20, and they are all moving towards the epididymis. Epididymis क्या होता है, that is also a highly coiled tubular structure that is loosely attached to the testis on the back side. पीछे की तरफ से join होता है, और इसके भी 3 parts बताए थे, capet और corpus and cauda. 3 main parts are there. तो उनका क्या function है? Formation of providing the nutrition, maturation and temporary storage of sperms is there. तो these are 3 parts of epididymis. और इसके अलावा then comes the vasa deferens. ये vasa deferens arise होती है. Again it is a highly coiled tubular structure. ये भी बहुत coiled और near about 6 meter, अगर हम इसको देखें ना खोलकर, तो 6 meter तक इसकी length जा सकती है. तो ये भी caudal वाले portion से arise होती है. Cauda epididymis से arise होती है. Then it moves or ascends towards the abdomen. ऊपर की तरफ जाती है. Epididymis वाले portion से arise होती है. Curves towards the upper side और passes through the inguinal canal. Inguinal canal मैंने आपको बताया था ना कि testis they move towards the scrotum through the inguinal canal by means of spermatic cord. ये सब तो मैं आपको बता चुकी हूँ, तो एक बार फिर से आपको revise करवा रही हूँ कि inguinal canal क्या होती है और spermatic cords क्या है जिसकी help से ये testis they are move towards the scrotum. Scrotum की तरफ जुड़े होते हैं, तो यही वासा डेफरेंस उस इनग्विनल कैनाल से होती हुई, इट कर्व्स ओवर द यूरिनरी ब्लैडर. दिस इज ए यूरिनरी ब्लैडर, और देन इट ओपन्स इनटू वासा डेफरेंस किसमें ओपन होती है, इट ओपन्स इनटू यूरेथ्रा और ए यूरिनरी पैसेज, दैट इज ए यूरेथ्रा. तो यूरेथ्रा is a urinary passage that carries sperms as well as urine in case of males. Sperm bhi pass karta hai aur urine, but in case of female urethra, only urine is passed out. वो मैं आपको जब female reproductive part बताऊंगी, then I will tell you. और इसके अलावा urethra is a longest passage. Longest होती है in case of male, near about 20 centimeter long. And in females, it is very small and it is of up to 4 centimeter long. तो urethra को भी हम देखते हैं कि इसके कितने parts होते हैं, पर उससे पहले जब vasa deferens when it opens, जैसे curve होती है ना, this is curved and then it opens into the urethra में खुलने से पहले seminal vesicle, जो कि main gland है, उसकी duct vasa deferens के साथ join कर जाती है. अब दोनों मिलकर कौन सी duct बनाती हैं? They together form the ejaculatory duct. अब ये ejaculatory duct किसमें खुलती है? Urethra में. ठीक है, तो ejaculatory duct is formed by the union of duct of the seminal vesicle and duct of the vasa deferens. ठीक है, और vasa deferens जब urethra में खुलती है उससे पहले swell कर जाती है, at that swell part is called, swelling part is called the ampulla. थोड़ी सी bulbous type swelling हो जाती है इसमें, उसको हम कह देते हैं ampulla. और ejaculatory duct क्या होती है? It is a common duct that is formed by the union of seminal vesicle, duct of seminal vesicle and that of vasa deferens. जब common duct बन जाएगी, then they will open into the urethra, that is a
passage that passes through the external genital organ called the penis of the male. अब हम इस यूरेथ्रा के भी देखें कितने मेन पार्ट्स होते हैं. अगेन यूरेथ्रा इज आल्सो हैविंग थ्री मेन पार्ट्स. इस यूरेथ्रा को अगर हम डिवाइड करते हैं तो देयर आर थ्री मेन पार्ट्स. फर्स्ट पार्ट इज प्रोस्टेट यूरेथ्रा दैट इज पासिंग थ्रू द प्रोस्टेट ग्लैंड. प्रोस्टेट ग्लैंड है ना, एक सिंगल ग्लैंड इसके चारों तरफ, तो उससे पास होती है. दैट पार्ट इज कॉल्ड द प्रोस्टेट. और उसके अलावा जो सेकेंड पार्ट है दैट इज द मेम्ब्रेनस यूरेथ्रा, जिसमें ये प्रोस्टेट यूरेथ्रा भी खुलती है और कॉपर्स ग्लैंड भी इसमें ओपन होता है. दैट इज ए वेरी स्मॉल पार्ट. इधर से प्रोस्टेट ग्लैंड और इधर से कॉपर्स ग्लैंड, दे ओपन into it and that part is membranous urethra and the largest part is penile urethra that passes through the penis. Kaise pass hoti hai? Penis mein se pass hoti hai. Then it opens towards the tip by the urethral meatus. That is a opening. Urethral meatus bolte hain aur इसको हम कह देते हैं ओरिफिस भी बोलते हैं. ओरिफिस मींस ओपनिंग. यूरेथ्रल मीटरस, मीटस और यूरेथ्रस ओरिफिस. ओरिफिस दिस इज अ यूरेथ्रल मीटस और ओरिफिस, जहां पे यूरेथ्रा टिप ऑफ द पेनिस पे खुलती है. क्लियर. तो अब हम देखते हैं व्हाट इज दिस एक्सटर्नल जेनिटल ऑर्गन इज मेड अप ऑफ. इसमें कौन कौन से टिश्यू प्रेजेंट होते हैं, व्हाट आर मेन टिश्यूज एंड इसके कौन से मेन पार्ट हैं. तो इससे पहले मैंने आपको बताया था कि टेस्टिस दे आर प्रेजेंट इन स्कोटम. स्कोटम में प्रेजेंट होते हैं. और स्कोटम क्या है? इट इज ए ऑर्गन दैट इज प्रोटेक्टिंग द टेस्टिस एंड इट इज होमोलोगस टू लेबियो मेजोरा ऑफ फीमेल. जब हम फीमेल रिप्रोडक्टिव पढ़ेंगे ना सिस्टम, तो उसमें हम देखेंगे व्हाट इज द फंक्शन ऑफ दिस स्कोटम टू द टेस्टिस. द सेम इज द लेबिया मेजोरा टू द ओवरीज. ठीक है. तो इस सॉरी लेबिया मेजोरा टू द एज एक्टिंग एज ए फीमेल पार्ट कवरिंग द एक्सटर्नल जेनिटल ऑर्गन्स ऑफ द फीमेल, रिप्रेजेंटिंग द एक्सटर्नल जेनिटल ऑर्गन्स. और जैसे कि टेस्टिस दे आर इक्विवेलेंट टू द ओवरीज, और इसी तरह से स्कोटम इज एक्टिंग एज ए होमोलोगस टू द लेबिया मेजोरा ऑफ द फीमेल. अब हम देखते हैं कि दिस पेनिस द लॉन्गेस्ट स्ट्रक्चर, लॉन्गेस्ट एक्सटर्नल जेनिटल ऑर्गन दैट इज 20 सेंटीमीटर लॉन्ग और इट इज लॉन्गेस्ट ऑफ ऑल द मैमल्स. सबसे ज़्यादा होता है. एंड व्हाट इज प्रेजेंट इनसाइड इट? इट इज ऑल्सो हैविंग मस्कुलर टिश्यू एंड हैविंग टू मेन types of special tissue. The two one bundle of the tissue they are called the, इसको हम क्या कह देते हैं, what we call them, corpora, corpora cavernosa. They are present on superior lateral side. Superior lateral mean on posterior side, पीछे की तरफ. superior lateral और हम कह सकते हैं dorsal side पे ये प्रेजेंट होते हैं. और ये स्पॉन्जी टिश्यू हैं. दे आर कॉल्ड दी कॉर्पोरा कैवर्नोसा. एंड जैसे कि हम इसमें लें तो फ्रंट्स आगे की तरफ दीज आर प्रेजेंट कौन से होते हैं? कॉर्पोरा कैवर्नोसा प्रेजेंट होते हैं. और पीछे की तरफ और अगर हम देखेंगे तो क्या प्रेजेंट होते हैं? स्पॉन्जियोसम. दैट इज दिस. इसको हम ओनली वन बंडल इज देयर एंड दिस इज कॉल्ड कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसम और यूरेथ्रा स्पॉन्जियोसम. यूरेथ्रा पासिस थ्रू दिस. यूरेथ्रा क्या है? इससे पास होती है. ठीक है. अब ये कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसियम है आगे जाकर किसमें? टिप में. इसकी जो पेनिस की जो टिप है दैट एक्सटेंड बाय दी, दैट इज फॉर्म्ड बाय दिस कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसम एंड उसको हम कह देते हैं ग्लांस पेनिस. दैट इज कॉल्ड दी ग्लांस पेनिस. दैट इज ए हाईली सेंसिटिव पार्ट ऑफ दी पेनिस. ठीक है. तो वो किसकी एक्सटेंशन है? कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसम की. ठीक है. और यही वाला पार्ट दैट इज ऑल्सो कवर्ड बाई ए लूज फोल्ड ऑफ स्किन, जिसको हम कह देते हैं प्रीप्यूस और फोर स्किन. फोर स्किन और प्रीप्यूस.
ये क्या चीज है? दिस कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसम और ग्लांस पेनिस जो कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसम की बनी हुई है वो किससे कवर है? लूज फोल्ड ऑफ स्किन जिसको हम कह देते हैं प्री प्यूस. तो दिस इज रिगार्डिंग द मेन एक्सटर्नल जेनिटल ऑर्गन एंड वेरियस डक्ट्स और हाउ दे आर अरेंज्ड एंड व्हाट इज देयर फ्रंट व्यू एंड व्हाट इज देयर साइड व्यू. ठीक है, और दीज आर ए पेयर ऑफ सेमिनल वेसिकल्स. ये सेमिनल वेसिकल्स दिखाई हुई हैं, उसमें साइड व्यू है. एंड अब हम देखेंगे इनकी सीक्रीशंस क्या होती हैं, वेरियस ग्लैंड्स कौन से हैं. दिस इज ए सिंगल प्रोस्टेट ग्लैंड, दिस इज ए सिंगल प्रोस्टेट ग्लैंड एंड दिस इज ए पेयर अगेन. इसको हम क्या कह देते हैं, इधर मेंशन कर देती हूँ, नो स्पेसेस ऑन दैट साइड. दिस इज ए कॉपर्स ग्लैंड्स और बल्बो यूरेथरल ग्लैंड. नाउ वी सी व्हाट आर वेरियस सीक्रीशंस ऑफ दीज ग्लैंड्स. इन ग्लैंड्स की क्या सीक्रीशन है एंड व्हाट इज देयर फंक्शन एंड वी विल सी व्हाट आर वेरियस सेल्स ऑफ दीज सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स. कौन कौन सी सेल्स हैं और उनमें से स्पर्म्स कैसे बनते हैं, दैट वी विल बी लुकिंग एट ड्यूरिंग अवर नेक्स्ट स्लाइड. तो अब हम देखते हैं. सो वेरियस ग्लैंड्स ऑफ मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम आर नंबर वन सेमिनल वेसिकल्स एंड दीज आर ए पेयर ऑफ सैक लाइक स्ट्रक्चर. दे आर प्रेजेंट एट द बेस ऑफ यूरेथ्रा एंड दे ज्वाइन विद द इनकी डक्ट वासा डेफरेंस की जक्ट के साथ ज्वाइन करके क्या बनाती है, इजेकुलेटरी डक्ट जो कि अभी हमने देखा. और इसकी सीक्रीशंस क्या होती हैं, इट्स सीक्रीशन इज फॉर्मिंग द 60-70% ऑफ द सीमन दैट इज अ मेन लिक्विड ऑफ द मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जिसमें कि स्पर्म्स होते हैं और बहुत सारे एंजाइम्स एंड न्यूट्रिटिव टिश्यू न्यूट्रिटिव फ्लूइड इज प्रेजेंट. तो सेमिनल वेसिकल सीमन का 60-70% पार्ट बनाती है. अगर हम इसकी पीएच देखें तो इट इज हैविंग ए पीएच ऑफ 7.4 दैट इज स्लाइटली एल्कलाइन सो एज टू न्यूट्रलाइज द एसिडिटी ऑफ द यूरेथ्रा एज वेल एज ऑफ वजाइना. अब इसमें प्रेजेंट क्या होता है, नंबर वन फ्रुक्टोज इज प्रेजेंट टू प्रोवाइड द एनर्जी टू द स्पर्म्स. ये क्या प्रोवाइड करता है, एनर्जी प्रोवाइड करता है स्पर्म्स को. और एक जो रेप केसेस होते हैं ना तो उसमें भी एक पॉइंट ऑफ आइडेंटिफिकेशन होता है फ्रुक्टोज के द्वारा ही. सेकेंड होता है सिट्रेट एंजाइम, सिट्रेट एंजाइम इज ऑल्सो देयर इन इट. एंड थर्ड प्रोस्टाग्लैंडिन हार्मोन्स. प्रोस्टाग्लैंडिन इज ए सब्सटांस और ए टाइप ऑफ ए लिक्विड और ए सब्सटांस दैट प्रोवाइड्स कॉन्ट्रैक्शन. कॉन्ट्रैक्शन प्रोवाइड करता है ड्यूरिंग द कॉपुलेशन सो एज द मूव स्पर्म्स दे आर मूव टूवर्ड्स द यूट्रस और टूवर्ड्स द फिलोपियन ट्यूब्स ऑफ द मेल. तो इस तरह से दिस इज रिगार्डिंग द वेरियस सेमिनल सीक्रीशंस ऑफ सेमिनल वेसिकल. और इसकी सीक्रीशंस के तीन मेन पार्ट्स मैंने आपको बता दिए. मेन पार्ट्स है फ्रुक्टोज सिट्रेट एंड प्रोस्टाग्लैंडिन. सेकेंड है प्रोस्टेट ग्लैंड. प्रोस्टेट ग्लैंड इज ए लार्जेस्ट प्रेजेंट एट द बेस ऑफ यूरेथ्रा एंड इसकी सीक्रीशन क्या होती है, इट्स सीक्रीशन इज स्लाइटली एसिडिक. एसिडिक होती है हैविंग ए पीएच ऑफ, पीएच कितनी है 6.5 और 4 या 5 होती है, स्लाइटली एसिडिक होती है. और व्हाट इज दिस फंक्शन, इट्स इज हैविंग आल्सो सिट्रेट एंजाइम वेरियस एंजाइम्स इन द फॉर्म ऑफ पेक्टिनेसिस और फाइब्रोलाइसिन एंजाइम्स आर देयर. और प्रोस्टेट ग्लैंड की ये सीमन का कितने परसेंट वॉल्यूम बनाती है, 20-30% ऑफ वॉल्यूम दैट इज फॉर्म्ड बाय द सीक्रीशन ऑफ प्रोस्टेट ग्लैंड. सम क्लोटिंग फैक्टर्स दे आर आल्सो प्रेजेंट दैट क्लोट द सीमन. सीमन को क्लोट करते हैं आफ्टर द इजैकुलेशन, इजैकुलेशन के बाद. ठीक है, तो क्लोटिंग फैक्टर्स दे आर आल्सो प्रेजेंट इन प्रोस्टेट ग्लैंड. और इसके अलावा व्हाट इज़ द थर्ड ग्लैंड,
which is a third one, that is a Cooper's gland. Cooper's gland bhi P shape ke hote hain. They are present at the near the urethra, jahan pe membranous urethra khulti hai na, usi ke upar side pe ye present hote hain. And what is their function? They are also slightly alkaline. ये भी pH इनकी क्या होती है? Alkaline होती है, to neutralize the acidity of vagina or of urethra. और they are also secreting the mucus, एक lubricating substance होता है. और ये lubricating substance क्या करता है? It provides the frictionless movement of penis during the copulation. Frictionless movement or smoothness provide करता है during the fertilization processes. So, is tarah se these are three glands and they are having collection of these three glands ki jitni bhi secretions hai, collectively they form the semen, that is a whitish viscous fluid that is having various types of sugar, citrate, that is a citric acid and various other substances, and along with the mucus that are necessary for the sperm motility and sperm nutrition. Now we come to the next part, that is if we cut the testis into transversely. Transversely agar hum kaat ke, to jaise ki hume malum hai, testis have compartment, aur un compartments ko humne kya naam diya tha? Lobules. Aur lobules mein what were present? Seminiferous tubules. Ab isme ye transverse sections bataya gaya hai seminiferous tubules ka. Jaise maine ek to pura bana diya hai, rest of them I have made incomplete. तो इसमें अब व्हाट इज प्रेजेंट इनसाइड इज सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, कौन-कौन सी सेल्स प्रेजेंट होती हैं, और द स्पेस बिटवीन द टू सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स इज कॉल्ड द इंटरस्टिशियस फेज, इंटरस्टिशियल स्पेस. दो सेमिनिफेर, जैसे कि मैंने आपको बताया था एक लोब्यूल के अंदर कितनी हुई, 1, 2, 3 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स. तो दो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बीच में जो स्पेस होगा दैट विल बी कॉल्ड इंटरस्टिशियल स्पेस, एंड इट इज हैविंग सम स्पेशल सेल्स दैट आर कॉल्ड दी लीडिक सेल्स, और वी ऑल्सो कॉल देम इंटरस्टिशियल सेल्स, इंटरस्टिशियल सेल्स. And they are called the Leydig cells by the name of some German anatomist, Francis Leydig, F. Leydig के नाम से, जो कि एक German anatomist था, उसने इसको discover किया था. क्या नाम था उसका? Anatomist. Anatomist क्या होते हैं? जो internal cellular part को visualize करते हैं. तो उसका नाम क्या था? That whose name was Leydig, Franz Leydig. That is why the name of this cells is there. उसने ही इन cells को discover किया था, और these cells are called Leydig cells or interstitial cells. And what is the function of these Leydig cells? To secrete male androgen. Male androgen कौन सा है? Male hormone that is called the testosterone. Testosterone को कौन secrete करता है? That is secreted by these Leydig cells. Clear? तो that is why they serve as an important function in case of male reproductive part. Testosterone कौन secrete करता है? Leydig cells. और ये कहाँ present होती हैं? Between the interstitial space. Interstitial space क्या होता है? It is a space between the two seminiferous tubules. जहाँ जहाँ पे भी open space होगा ना seminiferous tubules पे, वहाँ वहाँ ये cells present होंगी. ठीक है? अब हम देखते हैं एक seminiferous tubules का structure detail में कि इसमें कौन सी cells present होती हैं. तो अब this is a transverse section of a seminiferous tubules. इसमें जो rounded structures हम देख रहे हैं, these are all germinal epithelium. Germinal means they are all going to change into reproductive cells. Germinal epithelium है, and this is a basement membrane. Basement membrane है, and these are germinal epithelium तो major part occupy कर रही हैं. उनके बीच में there are some cells. These are called the Sertoli cells.
ठीक है, एंड दीज सेल्स आर ऑल्सो कॉल्ड हेल्पर सेल्स, जिनको हेल्पर सेल्स भी बोलते हैं बिकॉज ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती हैं ग्रोइंग मैच्योरिंग स्पर्मेटोगोनियल और स्पर्म्स को, हेल्पर सेल्स, और दे आर ऑल्सो कॉल्ड सस्टेंटेकुलर सेल, सस्टेंटेकुलर सेल्स। तो कोई भी नाम आ जाए यू शुड नॉट कन्फ्यूज, इस तरह के नेम्स तो चेंज होके कॉम्पिटिशन में ही आते हैं। और सर्टोली सेल्स का भी नाम किसके बेसिस पे रखा गया, एनरिको सर्टोली वॉज एन इटैलियन, एनरिको सर्टोली वॉज अ नेम ऑफ ए साइंटिस्ट हु डिस्कवर्ड दीज सेल्स, ठीक है, इन 1865 में, एंड ही वॉज इटैलियन, क्या था वो, इटैलियन था, ठीक है। तो उसने इन सेल्स को डिस्कवर किया था, तो दैट इज व्हाई इट्स नेम इज सर्टोली सेल्स, ठीक है, सर एनरिको सर्टोली ने इनको डिस्कवर किया था। तो अब हम इसका ही एक पार्ट इधर देख रहे हैं सो एज टू मेक इट मोर क्लियर, ताकि आपको और भी अच्छे से पता लग जाए। जैसे कि अगर हमने एक छोटा सा इसका व्यू लिया तो वी विल बी लुकिंग एट ये बीच वाला पार्ट, तो दैट इज ऑक्यूपाइड बाय दी सर्टोली सेल्स, ये तो क्या है सर्टोली सेल्स हैं, और उसके दोनों तरफ क्या हैं, दीज आर जर्मिनल इपिथीलियम, जर्मिनल इपिथीलियम स्टार्टिंग में इट विल बी कन्वर्टेड इनटू स्पर्मेटोगोनियल सेल्स बाय वेरियस माइटोटिक डिविजन्स। अब इन सबकी प्लाइडी क्या है, 2N है, ये हमने प्लाइडी भी सबकी चेक करनी है, जितनी भी सेल्स हैं अभी तक दे आर ऑल 2N इन नेचर, पर्टिकुलरली दे विल आस्क, दे कैन आस्क यू स्टार्टिंग फ्रॉम स्पर्मेटोगोनियल सेल्स, ऑल दे आर हैविंग डिप्लॉयड नंबर, इनिशियली तो देयर इज नो डिफरेंशिएशन, जितनी भी ये जर्मिनल इपिथीलियम है, और ये किसका पार्ट है, इट इज़ ए पार्ट ऑफ ए सेमिनी फेरेस्टिब्यूल, कि सेमिनी फेरेस्टिब्यूल किन किन सेल्स की बनी हुई है। तो मैंने पहले तो आपको बता दिया कि उनके बीच की जो सेल्स हैं इंटरस्टिशियस फेज में वो तो लीडिक सेल्स हैं, दैट आई हैव डिस्कस्ड यू इन डिटेल। अब उसके बाद अब हमने सेमिनी फेरेस्टिब्यूल्स की सेल्स देखनी है, तो उसमें देयर आर टू मेन सेल्स, एक मैंने आपको बताई सर्टोली सेल्स, दीज आर हेल्पर सेल्स और सस्टेंटिकुलर सेल्स, और दे विल प्रोवाइड न्यूट्रिशन, इलोंगेटेड सेल्स होती हैं, और स्पर्मेटोजोआ क्या होते हैं उनके हेड, दे आर एम्बेडेड इन दिस सर्टोली सेल्स में, एम्बेड हो जाते हैं आफ्टर किसके बाद, मैच्यूरेशन के बाद, सो एज दीज सेल्स दे गिव दैम न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती हैं, और जब वो रिलीज होते हैं यहाँ से बाई द प्रोसेस ऑफ स्पर्मिएशन टू दी आउटसाइड, वो तो अब स्पर्मेटोजेनेसिस में एक बार फिर से बताऊंगी सो एज टू मेक इट मोर क्लियर, इस स्पर्मेटोजेनेसिस में कैसे कौन से ग्रुप की सेल्स स्पर्मेटोगेनियल सेल्स कैसे चेंज हो रही हैं। तो ये तो मैं अभी आपको सेमिनी फेरेस्टिब्यूल्स का एक ट्रांसवर्स सेक्शन का व्यू बता रही हूँ कि कौन कौन सी सेल्स नज़र आती हैं, और इसकी स्लाइड्स भी हम माइक्रोस्कोप के नीचे देखते हैं, तो ऑल दीज बिल्कुल ऐसे ही नज़र आती हैं जैसे कि ये ड्रॉ की गई हैं। तो इसमें स्पर्मेटोगोनियल मैंने आपको बता दिया, इनिशियली दे विल लिटिल बिट डिफरेंशिएट एंड इंक्रीज देयर नंबर बाय माइटोटिक डिवीजन, एंड देयर विल बी मोर डिफरेंशिएशन, एंड दे विल बी एक्टिव एज राउंडेड, न्यूक्लियस विल बी प्रोमिनेंट, साइटोप्लाज्म विल बी मोर डेंस, एंड देन दीज विल एक्ट एज प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स इज डिप्लॉयड इन नंबर, हैविंग डिप्लॉयड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, इट विल अंडरगो फर्स्ट मियोटिक डिवीजन टू फॉर्म सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, दैट इज हैविंग हाफ द नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, देन अगेन द सेकेंड मियोटिक डिवीजन विल गिव राइट्स टू स्पर्मेटिड्स, एंड स्पर्मेटिड्स विल बी कन्वर्टेड इन टू द मैच्योर स्पर्म्स और स्पर्मेटोजोआ, दीज मैच्योर स्पर्मेटोजोआस दे आर हेड्स दे आर एम्बेडेड इन टू द सर्टोली सेल्स, कि इसमें सर्टोली सेल्स क्या कर रही हैं, दे आर एक्टिंग और दे आर गिविंग एज ए न्यूट्रिटिव, सर्विंग एज ए न्यूट्रिटिव फ्लूड टू द डिवेलपिंग स्पर्मेटोजोआ, दैट इज वाई इन सर्टोली सेल्स को हम नर्स सेल्स भी बोलते हैं।
और बहुत सारे नाम हो गए सर्टोली सेल्स के, दे आर हेल्पर सेल्स, दे आर नर्स सेल्स, और दे आर सपोर्टिंग सेल्स, और दे आर सस्टेंटेकुलर सेल्स. दे आर प्रेजेंट इन बिटवीन दीज स्पर्मेटोगोनियल टिश्यू इन द फॉर्म ऑफ ए पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर. तो एक तरह से पिरामिड लाइक जो सेल्स होती हैं, एंड ऑल दे आर सर्टोली सेल्स, और ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं because they are serving as a nutrition. और इसके अलावा Sertoli cells they give some important substances also, जैसे कि androgen binding protein. अब these substances are what is their function? To concentrate these testosterone, that is a male androgen, उसको concentrate करना और उसका amount को increase करना, that is also done by the Sertoli cells with the help of androgen binding proteins that are present in the Sertoli cells, जो कि Sertoli cells में present होती हैं. और इसके अलावा there is one more हार्मोन दैट इज प्रेजेंट विच इज कॉल्ड द इनहिबिन. एक ऐसा इनहिबिन सब्सटांस प्रोड्यूस करती हैं दैट एक्ट्स ऑन पिट्यूटरी ग्लैंड. पिट्यूटरी ग्लैंड पर वो एक्ट करता है सो एज टू स्टॉप द सिंथेसिस ऑफ फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, सो दैट कि फर्दर जितनी भी स्पर्म्स की मैच्योरेशन है या फर्दर प्रोसेसेस है दैट कैन बी स्टॉप्ड, कि देयर इज़ नो नीड. जब भी बहुत ज़्यादा अमाउंट सीक्रेट हो जाता है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन का, तो ये एक तरह से फीडबैक मैकेनिज्म्स की हेल्प से इनहिबिन हार्मोन को प्रोड्यूस करती हैं जो कि पिट्यूटरी ग्लैंड पे एक्ट करता है सो एज टू स्टॉप द एक्टिविटी ऑफ फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन. तो दिस इज रिगार्डिंग द मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम. और इसमें अब व्हाट इज रिमेनिंग द स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म्स दैट वी विल बी डूइंग लेटर ऑन आफ्टर द फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, और स्पर्मेटोजेनेसिस भी एज अकॉर्डिंग टू द एनसीईआरटी वी विल बी प्रोसीडिंग. जैसे जैसे टॉपिक आएगा एनसीईआरटी में उसके अकॉर्डिंगली वी विल बी मूविंग. तो अब इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम.